ये तुम्हारा भाई आ गया भाई ईवी एक्सपो में, और ये रही तुम्हारी सुजुकी की एक्सिस जो फाइनली अब ईवी में भी आ गई है। ये अभी कॉन्सेप्ट ही है, और अगर मैं इसके स्पेसिफिकेशंस की थोड़ी बात कर लेता हूँ तो भाई इसके अंदर आपको टॉप स्पीड देखने को मिलती है 70 किलोमीटर की। और अगर मैं इसकी बात करूँ तो रेंज की 95 किलोमीटर की रेंज आपको देखने को मिल जाती है। 0 टू 80 4.5 घंटे में पहुँच जाता है। ये इसका चार्जर दिया हुआ है, और इसमें फास्ट चार्जिंग भी सपोर्ट करती है। बाकी डिस्प्ले तो नॉर्मल सी दी है, यहाँ पर सारे स्विचेस दिए हुए हैं, मतलब बहुत नॉर्मली है। और कीलेस है गाड़ी। लुक वाइज देखा जाए तो गाड़ी बहुत सही लगती है। आप मुझे कमेंट करके बताओ आपको गाड़ी कैसी लगी।